ये बताइए थोड़ा सा, जी आप कहाँ से हैं? अभी तो मैं दिल्ली से आप आई हूँ। दिल्ली से हैं। आपके जॉइंटों में दर्द आ गया ये सब? जी जी। हाँ, और कितने साल से बता रही हैं आप, क्या साल से? ये 2008 से होता है। 2008 से। जी। तो 2008 से कोई अच्छी जिंदगी नहीं काटती जा रही है। नहीं, इलाज तो बहुत कराया इलाज है। बहुत करा लिया। तुम्हारे नी में काफी दर्द है ये कूल्हों में काफी दर्द है, ये है ना ये। और ये सही से ना चल पाती, और आप बता रही हैं कि मैं सही से ओढ़ भी नहीं पाती हूँ। नहीं, मैं रात में जैसे ब्लैंकेट इतनी स्वेलिंग हो जाती है, 5 महीने से लगातार पेन किलर खा रही हूँ। सोलिंग आ जाती है। अगर 2 दिन नहीं खाऊं ना तो उंगली इतनी मोटी हो जाती है। अच्छा अच्छा। हाँ। और ये बुढ़ियों जैसे हाथ हो गए तुम्हारे, जी जी। है ना? ये सब जॉइंटों में दर्द आता है, सब इनमें सब जॉइंटों में, में, है ना? जबड़े में, कान की जड़ पे, या हंसली में, सब जगह दर्द आता है? सब जगह। कमर में, पूरी में? कमर में। ये इस वक्त जैसा खांसू ना हल्का सा, तो ये कूल्हे में, कूल्हे में आता अभी है। लेटी हूँ ना, लेट के कूल्हे में ज़्यादा होता है। और मैं 2008 के बाद में 9 से ही लगभग पोटी पे ही, वैसी कमोड वाली पे ही पोटी करती हूँ, और नमाज भी बैठ के ही पढ़ती हूँ कुर्सी पे। चलो हम ठीक करेंगे। आप नॉर्मल जिंदगी जिएंगी, ठीक है? आप बिल्कुल नॉर्मल जिंदगी जिएंगी, ठीक है? बिल्कुल नॉर्मल। सर्दियों में बहुत ज़्यादा स्वेलिंग हो जाती है और लाल हो जाता है। अच्छा, रेड कलर भी हो जाता है? हाँ हाँ। नहीं तो तुम्हारी स्वेलिंग आएगी ना, रेड होगा। अभी क्यों नहीं हो रहा है? मैं 5 महीने से लगातार पेन किलर ले रही हूँ, क्योंकि मेरी बच्ची 5 छोटी महीने है। से? हाँ, वैसे डेली। कब से खा रही है वैसे? हाँ, कब से खा डेली। रही है? पेन किलर वैसे कब से खा रही हो? 2008 से ही लगभग चल ही रहा है। खाती हुई आ रही है, ठीक है? देखिए, कोई भी डॉक्टर वीडियो दे के रहा है। माध्यम से दिखा रहे हैं, इनके पेन बहुत है, तो हम ये वीडियो दिखा नहीं सकते। ये जब ठीक हो जाएंगी जब दिखाएंगे, क्योंकि इन्हें तकलीफ ज्यादा है। हर जॉइंट में दर्द है, कमर इनकी स्पाइन बिल्कुल बेकार हो मेरे गई है। जबड़े में, जबड़े तक हंसली दर्द- में, सब में हाँ, रहता है। हर जगह दर्द बता रही हैं यही। गर्दन तो हम में। इस वीडियो को आगे नहीं दिखा सकते, आगे दिखाएंगे ठीक होने पर। हाँ, इन्हें बहुत अच्छी वाली मतलब गठिया हो गई है, पूरा अर्थराइज्ड है बॉडी में। हम आपको ठीक करेंगे, जिससे पेट की भी कंडीशन खराब हो जाए। मुझे भूख नहीं लगती बिल्कुल। हाँ, वो मुझे पता है, उससे तुम्हारी वेट लॉस भी हुआ है। जी जी।